केन्दुझर जिला संपुआ रेंज रे एबे मातिछंती हाथीपल खाद्यपाई सेमाने जंगल छाड़ी गाँव में पशि घरद्वार भांगुछंती उजाड़ुछंती फसल एमिति समय रे गाँ लोकंक पई भगवान साजिछंती नरेश महंत हाथ में अमरी बाड़ी खंडे धरी वन मैन आर्मी नरेश लगी पड़ती हाथी घोड़ेबा काम आउ हाथी भी बाध्य शिशुटीए भली चुपचाप चली जाए जंगल भीतर को आज्ञा से आम हाथी बोले ताकू आगे आम फोन करूँ सी हाथी बोले सी आज्ञा बाड़ी धरिकी भी खेदला पर सी पाकू सटी जाती से माने भय करती ना गाई गोरु खेदिला बड़े खेद दियंती आज्ञा आज्ञा पछारे घुरले भी से डरती ना टिके दौड़ी फेर से घूरिकी जाते ना आज्ञा 2011 हाथी पछरे आम अच्छु प्राय सांगसाथी पड़ी हो हाथी को कौ हाथी केते मारात्मक अच्छी आम चिन्ह गलुणी आउ गोटे बाड़ी टर्च धरिकी भी आम हाथी पाक सटी जाऊँ खेदी दौचु लोक बचाई भी आम आह्वान करूँ हाथी पाक सटंतु ना बोली हाथीपल घोड़ेबा पाई वन्यप्राणी विभाग रही स्वतंत्र स्क्वाड ए स्क्वाड सदस्य होउछंती नरेश तेबे गाईआल गाई गोठ को नियंत्रण करबा भली हाथीपल को से जंगल मुहा करिथांती अनेक वर्ष धरी एभली काम करि आछंती नरेश जीवनरू पानी छड़ाई हाथीपल को एभली अभिनव उपाय रे घोड़ाउथिबा नरेश को काम को प्रशंसा करिछि वन्यप्राणी विभाग। नरेश महंत कादगाड़ी जो पिलाटी रही से साहसिकतार सहित हाथी घोड़बार गोटे दृष्टांत समस्त पलटि जाइए और तार सामान्य जो मेथड रही अमरी बाड़ी साहाय्य नरेश महंत हाथी को सफलतार सहित घोड़बार सक्षम होती यह साहसिकता कार्य आम बनखंड तरफ पुरस्कृत करूँ और अनुरोध करूँ ओडिशा सरकार माध्यम राज्य स्तर पुरस्कार करा जाए।